सुंदर से गांव में खड़ा था एक घना आम का पेड़। उसी पर रहता था एक रंग बिरंगा तोता। तोता रोज कच्चे आम तोड़कर नीचे गिरा देता। उसे पेड़ की तकलीफ का एहसास नहीं था। फिर भी आम का पेड़ कुछ नहीं कहता। वह तोते को छाया और फल देता रहा। एक दिन जोरदार आंधी आई, डाल हिलने लगी और तोता डर गया। पेड़ की मजबूत डाल ने तोते को बचा लिया। तब तोते को अपनी गलती समझ आ गई। सीख, जो बिना स्वार्थ साथ निभाए वही सच्चा दोस्त होता है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।